बताने के लिए, पाकिस्तान को नुकसान पहुँचाने के लिए जो कोशिश है, इलाही इनके इरादे खाक में मिला देना। या रब्बुल आलमीन, हम पाकिस्तान के रहने वाले वासियों को पाकिस्तान की इज्जत और एहतराम करने की तौफीक अता फरमाए। मौला करीमा, जो कुछ भी हमें दुआएं मांगी हमें अता फरमाना, जो हमारे हक में बेहतर नहीं मांग सके सब कुछ दिलवानी अता फरमाए। सल्लल्लाहु तआला अला हबीबिही मुहम्मद व अला आलिहि व सहाबिही अजमईन।